दोस्तों आज हम साइनस जिसको नज़ला बोला जाता है, ये एक बहुत ही गंभीर बीमारी है दोस्तों। इसमें पेशेंट काफ़ी परेशान हो जाता है, नाक से पानी बहता है और बार-बार मौसम चेंज हुआ तो सर्दी खांसी हो जाती है। तो आज आपको हम स्क्रीन पे होम्योपैथिक 4 मेडिसिन्स के बारे में बता रहे हैं। उन मेडिसिन्स को दोस्तों आप ऑनलाइन भी ऑर्डर कर सकते हैं या फिर आप हमें बताइए, हम आपके एड्रेस पे कैश ऑन डिलीवरी भेज देंगे और दवाइयाँ पहुँचने के बाद आप मुझे कॉल करिए, हम उसके प्रॉपर यूज़ के बारे में भी बताएँगे। और मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ कि जो आपको धूल से एलर्जी, मौसम चेंज होने पे नाक से पानी बहना, छींके आना, खाँसी बार-बार होना, गले में खराश होना, बुखार आना, ये सारी समस्याओं से आपको 2 से 3 महीने की खुराक लेने के बाद आपको परमानेंट छुटकारा मिल जाएगा। तो आप हमसे ये मेडिसिन ऑर्डर कर सकते हैं या फिर आप अमेज़न या फ्लिपकार्ट या अदर 1mg या अदर किसी साइट से भी ऑर्डर कर सकते हैं। और दोस्तों आप मेडिसिन बुलाने के बाद हमसे संपर्क करिए, हम उसके प्रॉपर यूज़ के बारे में आपको बताएँगे।